जो है साफ किए तो पूरा एकदम अरे 1 घंटा के निकाला हटाओ तो लगा कब बजे का सोच मतलब 8:30 बजे आधा घंटा मान ले 8 बजे नहीं 8:30 बजे पौना घंटा लगल फिकर में का घर के घर गोवर्धन सिंह स्वर्गीय गोवर्धन और पत्नी है जी हां स्वर्गीय है उनका का नाम है उनकर लड़का बना का उनका लड़का और गांव में घर हुई तो यही आई लेके घूमने का कई लड़का बना या लगे बानी अब खा लगे बानी अपने मन नहीं बने के वही खातिर इतना